क्या आपने कभी सोचा है कि वुडपीकर पेड़ में जोर जोर से छेद क्यों करता है? शुरू में लगता है बेचारा अपना सिर तोड़ लेगा, लेकिन जरा रुकिए, सच्चाई और भी मजेदार है। वुडपेकर पेड़ में छेद खाना ढूंढने, घर बनाने और अपना इलाका दिखाने के लिए करता है। पेड़ की छाल के अंदर छिपे कीड़े मकोड़े इसका फेवरेट खाना होते हैं। अब बात इसकी चोंच की। ये कोई आम चोंच नहीं, इसकी चोंच स्टील जैसी मजबूत होती है और इसका दिमाग एक खास कुशन से सुरक्षित रहता है, इसलिए तेज ठोकने पर भी इसे दर्द नहीं होता।